नमस्कार प्यारे छात्रों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है तपस्या एनुअल प्रिपरेशन में। आज है हमारा मंडे का डे 34। कैसे हैं आप प्यारे साथियों? हमारी सीरीज अद्भुत गति से चल रही है। डे 34 में आपका स्वागत है और आप सभी को बहुत बहुत बधाई। हमने सेंचुरी पूरी कर ली। दिस इज आवर 100th फ्री सेशन इन दिस सीरीज। जैसा कि आप जानते हैं, हम इस सीरीज में 150 सेशंस ला रहे हैं। तो 450 में से आज प्यारे दोस्तों हम 100 सेशन पर आ गए। बहुत बहुत बधाई हो। लाइव चैट में पूरे जोश के साथ करके दिखाएंगे। लिख दीजिए किस शहर से हैं वो भी बताइए, कमेंट थ्रेड में भी लिखिए। और आपने हमारे साथ 100 सेशन पढ़ लिए 15-15 मिनट के। काफ़ी अच्छी तैयारी हो रही है। कंफर्म करें कि आपको मज़ा आ रहा है, सीख रहे हैं। और आज बहुत ही शानदार टॉपिक है इंडियन इकोनॉमी 4 में। अभी तक हमने इकोनॉमी के 3 सेशंस ले लिए थे। आज हमारा चौथा सेशन शुरू हो रहा है, हेलीकॉप्टर मनी। अब ये बिल्कुल ही नया कॉन्सेप्ट है और परीक्षा में पूछे जाने की संभावना बहुत है, इसलिए आपको बहुत अच्छे से पढ़ाएंगे। एक्साइटेड? शुरू करें आज का काम प्यारे दोस्तों। अर्जुन बिरुआ दिल्ली से, अभिषेक सिंह गुड़गांव से, गायत्री मंडल हैदराबाद से, आप सभी हमारे साथ तपस्या में जुड़े। आई वेलकम ऑल ऑफ यू एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट फॉर अ ग्रेट करियर अहेड। गॉड ब्लेस ऑल ऑफ अस। प्यारे दोस्तों, तो सिलेबस कॉन्सेप्ट के आज के हमारे सेशन में डे 34 में हम आ गए हैं। तो ये सीरीज में 100 सेशन है। ये सीरीज हमारी 150 सेशंस के साथ डे 150 तक जाएगी। अपने साथियों को भी मोटिवेट करें कि हमारे साथ ऑफिशियली एनरोल करें। आई वेलकम ऑल ऑफ यू टू चेक आउट पीटीज IAS अकेडमीज फैंटास्टिक प्रोग्राम्स। दोस्तों, हमारी टीम से संपर्क करें। ईमेल, फोन और वेबसाइट्स हमने दी हैं। ऑनलाइन और हार्ड डिस्क दोनों के फुल प्रोग्राम्स अवेलेबल हैं। इससे बेहतर 360 डिग्री सॉल्यूशन आपको नहीं मिलेगा। आगे बढ़िए, इंक्वायरी रेज कीजिए, जानकारी लीजिए और एनरोल कीजिए। हेलीकॉप्टर मनी अर्थात फिस्कल स्टिमुलस। तो ये क्या है हेलीकॉप्टर मनी? ये कौन सा नया कॉन्सेप्ट आ गया? ये कौन सा नए प्रकार का पैसा आ गया है? आइए समझते हैं हेलीकॉप्टर मनी को, जिसके साथ साथ हमें यह भी समझने का मौका मिलेगा कि क्वांटिटेटिव ईजिंग क्या होती है, डेट या डेफिसिट मोनेटाइजेशन क्या होता है। ये सब हम पढ़ेंगे। एक्साइटेड और नॉट? मजा आ रहा है? शुरू करते हैं दोस्तों। जब हम हेलीकॉप्टर मनी की बात करते हैं, किसी भी अर्थव्यवस्था में जब गंभीर संकट आ जाता है तो सामान्य पद्धति काम नहीं करती और अनकन्वेंशनल मेथड्स की आवश्यकता होती है। एग्री करते हैं कि नहीं? अब ट्रबल से क्या मतलब है? ट्रबल से मतलब है कि भाई मंदी आ गई, रिसेशन, गहरी मंदी आ गई, डिप्रेशन, या एक टेम्पररी स्लोडाउन आ गया, यानी कि कुछ अस्थायी रूप से धीमापन आ गया है, जीडीपी ग्रोथ नहीं हो पा रहा है, एक्सेट्रा। जैसे पिछले 7 क्वार्टर से भारत का जीडीपी लगातार गिरता रहा है। तो अगर भारत का जीडीपी 7 क्वार्टर से गिर रहा है और अब कोविड के कारण और गिरेगा ही गिरेगा, तो क्या हमें हेलीकॉप्टर मनी करना चाहिए? भारत के कुछ मुख्यमंत्री मांग कर रहे हैं, इसीलिए हमने सेशन बना दिया। भैया, द इकोनॉमिक इंजन स्लोज डाउन। तो सरकार को क्या लगता है? आर्थिक इंजन धीमा हो गया, तो क्यों ना अब हम किसी तरह से मदद करें। अब यहां 2 चीजें आती हैं। एक होती है द गवर्नमेंट। समझ में आया आपको? सबसे पहले तो होता है गवर्नमेंट और दूसरा होता है RBI। गवर्नमेंट आपको फिस्कल मेजर दे सकती है, RBI आपको मॉनेटरी यानी कि मौद्रिक मेजर दे सकता है। तो फिस्कल और मॉनेटरी के बीच का अंतर आपको समझ में आ गया कि नहीं? तो एक बार लाइव चैट में कंफर्म कर दो, कमेंट थ्रेड में कंफर्म कर दो कि यस सर, फिस्कल और मॉनेटरी का अंतर समझ में आ गया। अब एक बहुत बड़ी खबर हाल ही में आई। हमारे नोबेल लॉरेट्स अभिजीत बैनर्जी और ईस्थर डिप्लो, आप दोनों को स्वरीज रिक्सबैंक इकोनॉमिक साइंसेस प्राइज मिला था 2019 का, रैंडमाइज कंट्रोल ट्रायल मेथड के लिए। इन्होंने तो खुल के बोल दिया है कि भारत को क्वांटिटेटिव ईजिंग और डीबीटी तुरंत कर देना चाहिए। सरकार को सीधे लोगों के हाथ में कैश पहुंचा देना चाहिए, बिजनेसेस की मदद कर देनी चाहिए। तो ये तो बहुत बड़ी खबर है। इस तरह से अगर ये मांग आ रही है तो भैया टॉपिक तो पढ़ना पड़ेगा। प्यारे साथियों, हमारा RBI जब भी एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी लाएगा, यानी कि विस्तारवादी मौद्रिक नीति, तो वो क्या करेगा? एक धीमी पड़ चुकी अर्थव्यवस्था को तेज करने की कोशिश करेगा। सामान्यतः RBI क्या करेगा? शॉर्ट टर्म गवर्नमेंट बॉन्ड्स को खरीदता है बाजार में जाके, ताकि शॉर्ट टर्म मार्केट इंटरेस्ट रेट नीचे आ जाए। समझ में आया? लेकिन अगर मान लीजिए किसी इकोनॉमी में, जैसे कि यूरोप में या जापान में या इवन अमेरिका में, अगर शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट पहले से ही 0 के करीब पहुंच गए, भारत में नहीं पहुंचे हैं अभी। RBI ने रेपो रेट इतना तेजी से गिराया MPC मार्च 2020 में, उसके बावजूद अभी हमारे यहाँ शॉर्ट टर्म रेट 0 पे नहीं पहुंचे हैं। लेकिन जिन जिन अर्थव्यवस्थाओं में पहुंच चुके हैं, वहां क्या होता है? वहां ये पद्धति
इतनी काम नहीं आती, क्योंकि वो देश एक लिक्विडिटी ट्रैप में फंस चुका होता है, तरलता जाल। मैं आगे लिक्विडिटी ट्रैप की परिभाषा आपको दूंगा। लिक्विडिटी ट्रैप बहुत सरल कॉन्सेप्ट है। आपके इंटरेस्ट रेट 0 या 0.5 हो गए, मतलब लगभग 0 हो गए हैं, लेकिन उसके बाद भी आप लिक्विडिटी को पुश मार्केट में नहीं कर पा रहे हो। समझ गए? नाउ द आरबीआई में यूज क्वांटिटेटिव ईजिंग। अभी हेलीकॉप्टर मनी पर आ रहे हैं गुरु, तो अब आरबीआई क्या कर सकता है? मात्रात्मक तरलता यानी क्वांटिटेटिव ईजिंग की कोशिश कर सकता है, लेकिन आरबीआई सीधे सीधे नोट छाप के डिस्ट्रीब्यूशन भी तो कर सकता है। इसी को हेलीकॉप्टर मनी कहते हैं। तो आप चौंक गए होंगे कि नोट छाप के बांटेंगे, तो क्या ये कोई सही तरीका है? वही समझ रहे हैं, वही समझ रहे हैं, वही समझ रहे हैं। आरबीआई चाहे तो डायरेक्टली बांट सकता है, नहीं तो 99% वो वाया गवर्नमेंट ही करेगा। हेलीकॉप्टर मनी इज एन अनकन्वेंशनल मॉनेटरी पॉलिसी। प्यारे दोस्तों, हेलीकॉप्टर मनी एक बहुत अपारंपरिक मौद्रिक नीति होगी, और यह मात्रात्मक ईज या सुगमता से अलग होगी। तो क्वांटिटेटिव ईजिंग इज नॉट हेलीकॉप्टर मनी, दोनों अलग चीजें हैं। यह फंडा समझ में आ गया? हेलीकॉप्टर मनी को हम कब डिप्लॉय करेंगे? जब अर्थव्यवस्था में, बैंकिंग सिस्टम में तरल मात्रा में धन मौजूद है, लेकिन व्यापार, व्यवसाय, नागरिक उस तरलता का इस्तेमाल ही नहीं कर पा रहे हैं। तो ये लिक्विडिटी ट्रैप कहलाता है, जो हमने अभी देखा था ना, लिक्विडिटी ट्रैप। क्योंकि इंटरेस्ट रेट तो आपने घटा दिए, लेकिन क्रेडिट बाजार में जा ही नहीं रहा है। अब सेंट्रल बैंक क्या कर सकता है? सेंट्रल बैंक को भारत सरकार बोल सकती कि भाई आप तो अब डायरेक्टली लोगों को पैसा देना शुरू कर दो, लेकिन इसके साथ साथ और भी बहुत सारे काम हो सकते हैं, जैसे कि बजट डेफिसिट्स का मोनेटाइजेशन, बजट के घाटों का मौद्रिकरण। दोस्तों, यह है आरबीआई, और यह है पैसा जो सीधे इकोनॉमी पे बरसाया जा रहा है। मिल्टन फ्रीडमैन साहब ने यह टर्म 1968-1969 में कॉइन किया था, हेलीकॉप्टर मनी, और बाद में उनको नोबेल प्राइज भी मिला था। तो आरबीआई क्या करेगा? आरबीआई बहुत सारा पैसा छापेगा और जनता को देना चाहेगा। तो ये ऑलमोस्ट ऐसा हो गया कि हेलीकॉप्टर से पैसा बरसा दिया। बेसिकली आरबीआई विल बी डंपिंग मनी ऑन अ स्ट्रगलिंग इकोनॉमी। एक अर्थव्यवस्था जो बहुत भारी तरह से इकोनॉमिक डिस्ट्रक्शन देख रही है, हो ही रहा है ना, मतलब इसमें तो किसी को डाउट नहीं है। आप जानते हैं कि वैसिली लियोनटिफ इनपुट आउटपुट मॉडल यूज करके भारत के कुछ अर्थशास्त्रियों ने हाल ही में एक अनुमान जारी किया था कि एक दिन के लॉकडाउन में 1 लाख करोड़ का जीडीपी तबाह हो रहा है। अब लॉकडाउन तो जरूरी है, अरे जिंदा रहना है तो घरों में कैद रहना ही पड़ेगा ना, नहीं तो जान ही चली जाएगी, लेकिन उसका इकोनॉमिक कॉस्ट भी तो है ना साथ में। अब जब वो इकोनॉमिक कॉस्ट आप समझने लगते हैं, तो आपको ये बात समझ में आने लगती है कि आगे की प्लानिंग करनी पड़ेगी। आपको फंडा समझ में आया? स्वयं प्रधानमंत्री जी ने कहा कि भैया लाइव्स वर्सेस लाइवलीहुड नहीं होता है, लाइव्स और लाइवलीहुड दोनों को एक साथ चलाना होगा। तो मैंने सोचा आपको इसका लॉकडाउन से कनेक्शन भी बता दूं। कनेक्शन समझ में आया? मुझे भी समझाओ भैया कमेंट थ्रेड में। सेशन को लाइक और शेयर जरूर करना यार, और इसको अपने दोस्तों में जरूर स्प्रेड करना। तो आरबीआई क्या कर रहा है? एक स्ट्रगलिंग इकोनॉमी के ऊपर वो धन की वर्षा करेगा। आरबीआई या तो प्रत्यक्ष रूप से कर सकता है, लेकिन ज्यादातर आरबीआई गवर्नमेंट के थ्रू ही करेगा, जनता तक ये कैश देने की कोशिश करेगा। अब आपके मन में एक सवाल है कि भैया इन्फ्लेशन का क्या होगा? आएंगे उसके ऊपर भी। देखिए, तकनीकी रूप से क्या होगा कि आरबीआई विल फाइनेंस द फिस्कल एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट। आरबीआई नोट छापेगा, भारत सरकार को दे देगा, भारत सरकार अलग अलग तरीके से उसको सिस्टम में फ्लो कर देगी। इससे भारत सरकार को बाजार से कर्जा नहीं लेना पड़ा, भारत सरकार को बैठे बिठाए पैसा मिल गया। भारत सरकार को तो सिर्फ कुछ बॉन्ड छापने पड़े, वो आरबीआई को दे दिए, आरबीआई ने बदले में पैसा दे दिया। तो सीधे मार्केट में बिना डेट के भारत सरकार उतर सकती है। ना उसको टैक्स बढ़ाने पड़ रहे हैं, ना उसको बाजार से कर्जा लेना पड़ रहा है, तो आपका फिस्कल डेफिसिट भी वहीं का वहीं है। प्यारे दोस्तों, एक व्यू यह कहता है कुछ एक्सपर्ट्स का कि कृपया हेलीकॉप्टर मनी को मौद्रिक नीति मत बताइए। यह हेलीकॉप्टर दिखने में तो आरबीआई का हेलीकॉप्टर है, लेकिन दरअसल इसको चला रहे हैं वित्त मंत्री, तो यह तो सरकारी हेलीकॉप्टर हो गया। यह एक फिस्कल पॉलिसी है, यह एक सरकारी नीति है जो सिर्फ आरबीआई के जरिए चलाई जाएगी, अगर चलाई जाएगी तो। दोस्तों फिर से समझ लीजिए, भारत में अभी हेलीकॉप्टर मनी आया नहीं है। तो अगर अमेरिका में फेडरल रिजर्व को बोला जाता है कि $100 के आप बिल्स यानी कि नोट गिराओ, तो वो तो तब करेगा जब अमेरिकी सरकार उसको बोलेगी। फेडरल रिजर्व खुद होकर थोड़े ही करेगा। तो भारत में भी आरबीआई खुद होकर थोड़ी हेलीकॉप्टर मनी छापेगी, वो तो सरकार बोलेगा तब वो करेगा। आपको फंडा समझ में आ गया?
आज भारतीय अर्थव्यवस्था के साथ 2020 में समस्या क्या है? हमारी पूरी अर्थव्यवस्था को शट डाउन करना पड़ा क्योंकि लोगों की जिंदगियां ज्यादा जरूरी हैं। लेकिन इसकी वजह से उत्पादन और उपभोग दोनों के दोनों ठप पड़ चुके हैं। इसीलिए भारत के कुछ चीफ मिनिस्टर्स और नेताओं ने यह मांग की है कि भाई जीडीपी का 4%, 5%, 6% के बराबर आप अमाउंट रिलीज कीजिए, मार्केट में कैश का फ्लो करवाइए लोगों तक, कंपनियों तक, और क्वांटिटेटिव ईजिंग के थ्रू भी कर सकते हैं। दरअसल एक प्रॉब्लम क्या है, भारत में बहुत सारे नेताओं को क्वांटिटेटिव ईजिंग और हेलीकॉप्टर मनी सिनोनिमस लगता है। ये सिनोनिमस नहीं है, दोनों में फर्क होता है। क्यूई एक अलग स्ट्रेटेजिक पॉलिसी होती है और कुछ लोग दोनों को एक समान मानते हैं, लेकिन दोनों एक समान नहीं है। अब हम आपको दोनों के बीच का अंतर बताएंगे, क्योंकि परीक्षा में सवाल बन सकता है कि क्वांटिटेटिव ईजिंग और हेलीकॉप्टर मनी के बीच का अंतर क्या है। समझ में आया? तो वो हम आपको अभी बताते हैं। देखिए, क्वांटिटेटिव ईजिंग क्या होती है दोस्तों? वो एक ऐसी मौद्रिक नीति होगी जब आरबीआई पहले से ही एक तय अमाउंट में सरकारी बॉन्ड्स को खरीदेगा या दूसरे वित्तीय आस्तियों को खरीदेगा और पैसा इकोनॉमी में पंप कर देगा। हेलीकॉप्टर मनी में ऐसा नहीं है, वो पहले ही छाप के रखेगा और सरकार को दे देगा। ये एक बहुत अनकन्वेंशनल तरीका होता है मॉनेटरी पॉलिसी का, और ये तब होता है जब इन्फ्लेशन आपका जीरो हो जाए या नेगेटिव हो जाए और आप चाहते हैं कि मार्केट में इकोनॉमिक एक्टिविटी हो, डिमांड हो, कंजम्पशन हो, इन्फ्लेशन बढ़े, 2%, 4% हो, लेकिन इन्फ्लेशन बढ़ने का नाम नहीं ले रहा है, तो आप पंपिंग करते हैं। 2007 की क्राइसिस के बाद यही स्कीम लाई गई थी। तो आरबीआई क्या कर सकता है? क्यूई लाने के लिए वो पहले से तय फाइनेंशियल एसेट्स, बॉन्ड, सिक्योरिटी सरकारी अलग अलग कमर्शियल बैंक से और दूसरे इंस्टीट्यूशन से खरीद सकता है। यूएस फेडरल रिजर्व, यूरोपियन कमर्शियल बैंक, बैंक ऑफ जापान, ये सब पिछले 10 सालों में बहुत कुछ कर सके हैं। तो उसके कुछ आर्थिक प्रभाव होते हैं जो हमने यहां बताए हैं। एक बात समझ लीजिएगा, क्वांटिटेटिव ईजिंग की पॉलिसी आरबीआई के द्वारा जो रेगुलर ओपन मार्केट ऑपरेशन होते हैं उससे बहुत अलग होती है। तो क्यूई वर्सेस हेलीकॉप्टर मनी, यह है हेलीकॉप्टर मनी, यह है क्वांटिटेटिव ईजिंग। देखिए, बहुत सारी विस्तारवादी मौद्रिक नीतियों की तरह क्वांटिटेटिव ईजिंग और हेलीकॉप्टर मनी दोनों में पैसे का क्रिएशन होता है, लेकिन वो दोनों आरबीआई पर प्रभाव अलग अलग डालेगी। क्वांटिटेटिव ईजिंग में ये होता है प्यारे साथियों, सेंट्रल बैंक्स क्रिएट रिजर्व्स बाय परचेजिंग बॉन्ड्स और अदर फाइनेंशियल एसेट्स और एक रिवर्सिबल एसेट स्वैप बनाते हैं। लेकिन हेलीकॉप्टर मनी में तो वो सीधे सीधे पैसा दे देते हैं भारत सरकार को या फेडरल रिजर्व देगा अमेरिकी सरकार को, विदाउट इंक्रीजिंग द एसेट्स ऑन द बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट का एक्सपांशन नहीं होगा जो क्यूई में होता है। ये फर्क आप समझ लीजिएगा। समझ में आ गया आपको? तो प्यारे साथियों, इसमें क्वांटिटेटिव ईजिंग के बहुत सारे फायदे तो होते हैं, इकोनॉमी को वो मंदी से बाहर निकाल सकता है, लेकिन दो जोखिम भी हैं। पहला जोखिम क्या है? अगर क्वांटिटेटिव ईजिंग बहुत ज़्यादा प्रभावी हो गई तो क्या होगा? बाद में इन्फ्लेशन बहुत बढ़ जाएगा। और दूसरा रिस्क क्या है? आपने बैंकों को पैसा दे दिया, उनके पास जो सिक्योरिटीज पड़ी थी वो आपने ज़बरदस्ती खरीदी और उनके अकाउंट में पैसा डाला, लेकिन अगर बैंक उस पैसे को आगे इकोनॉमी में नहीं फ्लो कर पाए तो फिर उस पैसे का भी कोई फायदा नहीं होगा। तो आरबीआई की बैलेंस शीट की साइज बढ़ गई लेकिन बैंकों से लेंडिंग नहीं बढ़ी। क्वांटिटेटिव ईजिंग के ये दो नुकसान होते हैं। प्यारे साथियों, अमेरिका के फेडरल रिजर्व सिस्टम यानी वहां के आरबीआई ने 2007-8 के बाद क्यूई को बहुत ज्यादा यूज किया और अब $2.2 ट्रिलियन का नया क्यूई पैकेज अमेरिका में स्टिमुलस के नाम पर कोविड के कारण आया है। जो लोग टेक्निकल हैं, थोड़ा सा कॉमर्स और मैनेजमेंट की साइड के स्टूडेंट्स हैं, आप में से कितने कॉमर्स और मैनेजमेंट साइड के हैं? ये स्लाइड मैंने आपके लिए बनाई है, बाकी स्टूडेंट्स इसको आप अवॉइड कर सकते हैं। लेकिन जो कॉमर्स साइड के स्टूडेंट्स हैं, सरकार की बैलेंस शीट, आरबीआई की बैलेंस शीट और भारत की बैलेंस शीट, ये पढ़ लीजिएगा, आपको मजा आ जाएगा और तकनीकी रूप से ये समझ में आएगा। बाकी के स्टूडेंट्स इसको अवॉइड कर सकते हैं, ये परीक्षा में सामान्यतः नहीं पूछा जाएगा। तो फेडरल रिजर्व की बैलेंस शीट आप देख रहे हैं कितना तेजी से 2008 के बाद ग्रो होकर 4 गुना हो गई। ये इस तरह की ट्रेजरीज के क्वांटिटेटिव ईजिंग मतलब परचेस कर करके अमेरिका के फेडरल रिजर्व ने अपनी बैलेंस शीट को बढ़ाया। उसके बाद उसने कोशिश की कि उसको कम करे, लेकिन 2020 में कोविड आया तो $2.2 ट्रिलियन से फिर से ऊपर चला गया। समझ में आया? ये दो परिभाषाएं लिक्विडिटी ट्रैप और डेट मोनेटाइजेशन की हमने दे दी है। लिक्विडिटी ट्रैप अर्थात अब परीक्षा में तो ये भी पूछ ही सकते हैं, तो आप ध्यान रखें, हमारे तपस्या प्रोग्राम में हम आपको वो सब पढ़ा रहे हैं जो परीक्षा में आ सकता है। आपकी तैयारी पूरी रखिए। लिक्विडिटी ट्रैप वो होती है जब रेट ऑफ इंटरेस्ट तो बहुत गिर गया, 0%, 1%, 1.5%, लेकिन उसके बाद भी लोग बोलते हैं कि हम तो घर पे कैश रखेंगे, हम अभी खर्चा नहीं करेंगे क्योंकि अभी हमें आगे बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो सरकार एक लिक्विडिटी ट्रैप में फंस सकती है, तो उससे बाहर निकलने के लिए फिर हेलीकॉप्टर मनी की बात की जाती है। डेट मोनेटाइजेशन क्या होता है?
अगर हमारी सरकार के ऑपरेशंस को आरबीआई डायरेक्टली फाइनेंस करने लग जाए, क्योंकि फिस्कल डेफिसिट बहुत बढ़ गया है, तो सरकार बोल सकती है आरबीआई को कि भैया अब हमारी फाइनेंसिंग करो। गवर्नमेंट ट्रेजरी ने सरकारी खजाने को, उसकी फाइनेंसिंग सेंट्रल बैंक से कैसे कर सकते हैं? या तो सरकार अपनी इनकम से खुद कर ले, या कोई सोवरेन वेल्थ फंड बनाया है उसके कुछ शेयर बेच के कर ले, या नए बॉन्ड्स बाजार में इशू करके कर ले, या आरबीआई को बोले कि तुम एकदम फ्रेश नया पैसा क्रिएट करो और हमें ये पैसा दे दो। तो इस तरह से भारत सरकार अपने डेट का मोनेटाइजेशन कर सकती है, यानी कि अपने कर्जे का मौद्रिकरण। और ये अलग अलग इसकी कुछ डिटेल हमने टेक्निकल दिए हैं। जितने गहराई में आप जाना चाहते हैं मैंने आपको कंटेंट दे दिया है। अब आप सोच रहे होंगे कि आरबीआई तो डेली बेसिस पे ओएमओ भी तो करता है, ओपन मार्केट ऑपरेशन। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, आरबीआई डेली बेसिस पे अलग अलग सेल और परचेज गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की बाजार में करता है, लेकिन ये कोई बहुत स्ट्रेटेजिक ऑपरेशन नहीं है। ये तो इसलिए किया जाता है कि बाजार में रुपए की तरलता को ढंग से मैनेज किया जा सके। जिस दिन आरबीआई को लगता है कि बहुत ज्यादा लिक्विडिटी आ गई है, वो सिक्योरिटीज को सेल कर देता है और लिक्विडिटी सक कर लेता है। जब उसको लगता है कि लिक्विडिटी टाइट हो गई है, आरबीआई सिक्योरिटी खरीदता है और लिक्विडिटी मार्केट में पंप कर देता है। ये होते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन, और ये तो पूरे 365 दिन चल सकते हैं। लेकिन क्वांटिटेटिव ईजिंग अलग है और हेलीकॉप्टर मनी तो उससे भी बिल्कुल अलग है। हेलीकॉप्टर मनी का क्या असर होगा आरबीआई की बैलेंस शीट पे, हमने यहां समझाया है। कई लोग कहते हैं, एक्सपर्ट्स कहते हैं कि हेलीकॉप्टर मनी परमानेंट होता है और ये एक एक्सपांशनरी फिस्कल और एक्सपांशनरी मॉनेटरी पॉलिसी का मिला जुला असर है, मिला जुला स्वरूप है। लेकिन जब वो डायरेक्टली प्राइवेट सेक्टर की तरफ पैसा ट्रांसफर करना आरबीआई शुरू करता है ओएमओ के विपरीत, तो आरबीआई डज नॉट हैव एन एसेट करस्पॉन्डिंग टू द बेस मनी क्रिएटेड। आरबीआई ने पैसा छापा, इलेक्ट्रॉनिकली छापा या एक्चुअल हार्ड कैश में छापा, ज्यादातर तो इलेक्ट्रॉनिकली फेडरल रिजर्व छापता है। उस बेस मनी के करस्पॉन्डिंग कोई एसेट तो होता नहीं है। बेस मनी को आप लायबिलिटी बोलते हो कि भाई करेंसी मेरी लायबिलिटी है, लेकिन इससे भविष्य में इंटरेस्ट रेट सेट करने की क्षमता पर असर पड़ सकता है। ये सारे इवॉल्विंग और कंट्रोवर्शियल टॉपिक्स हैं दोस्तों। ये यूएस फेडरल रिजर्व की बैलेंस शीट का आकार, और इसको वो कम करने की फिराक में था टेपरिंग से, लेकिन अब $2.2 ट्रिलियन का और करना पड़ेगा। फेडरल रिजर्व की जो पूरी स्टोरी है क्वांटिटेटिव ईजिंग की, वो हमने आपको बता दी है दोस्तों। अमेरिका का फेडरल रिजर्व इलेक्ट्रॉनिकली ट्रिलियंस ऑफ डॉलर एक्स्ट्रा पैसा बनाता है, क्योंकि उसको बाजार से बॉन्ड्स और सिक्योरिटीज खरीदनी है। 2007-8 के बाद ये हुआ ताकि इकोनॉमी पूरी की पूरी ध्वस्त ना हो जाए। आप समझे मेरी बात? एक बार इकोनॉमी शुरू हो जाती है तो क्वांटिटेटिव ईजिंग बंद कर दो, क्योंकि इकोनॉमी को तो खुद चलना होगा ना। अब आप सोच रहे होंगे एसेट्स खरीदे, तो एसेट्स क्या होते हैं वो पूरी सूची हमने यहां बता दी है। फेडरल रिजर्व सिस्टम का कोई मालिक नहीं होता है, अमेरिका उसका मालिक है, और उसकी शीट बहुत ज्यादा बढ़ गई, बैलेंस शीट। तो अंत में हम समरी पर आ गए हैं दोस्तों। सेशन कैसा लगा मुझे बताइएगा। थोड़ा सा ये टेक्निकल है मैं जानता हूं, लेकिन परीक्षा में पूछा जाएगा, तैयारी रखिए। तो हमारा सारांश क्या है? हेलीकॉप्टर मनी पैसा होता है, क्यूई सिक्योरिटीज से चलता है। हेलीकॉप्टर मनी हम लो रेट में तब यूज करते हैं एनवायरमेंट में जब इकोनॉमी की ग्रोथ ठप पड़ गई है। इसमें सेंट्रल बैंक या सेंट्रल गवर्नमेंट जनता तक, व्यापारियों तक, बिजनेसेस तक कैश डायरेक्टली पहुंचाता है, क्योंकि उसको यह डर है कि अदरवाइज इकोनॉमी पूरी तरह से ठप ही ना हो जाए। क्वांटिटेटिव ईजिंग में सेंट्रल बैंक मनी सप्लाई बढ़ाने के लिए, इंटरेस्ट रेट घटाने के लिए गवर्नमेंट बॉन्ड्स, फाइनेंशियल बॉन्ड्स, हो सकता है डायरेक्ट प्राइवेट सेक्टर कॉर्पोरेट बॉन्ड बाजार से खरीदने लगते हैं। ये ओएमओ नहीं होता है। उम्मीद करता हूं आपको बहुत मजा आया। ये रहे 5 क्वेश्चन प्यारे साथियों। वार्तालाप फोरम पे आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सरकारी योजनाओं का हमारा मास्टर पीडीएफ अवेलेबल है बुक स्टोर पे, परचेज करें। और सबसे शानदार आईएएस का कोर्स ऑनलाइन एज वेल एज हार्ड डिस्क में अवेलेबल है। मेरी टीम आपके साथ बात करने को इंटरेस्टेड है। इंक्वायरी रेज कीजिए, जानकारी लीजिए। वी विल बी वेरी हैप्पी टू गाइड यू। हमारे इन शानदार कोर्सेस में एनरोल करें। शाम को 7 बजे आपको आज का पीडीएफ मिल जाएगा। 1 बजे मैं मिलूंगा गवर्नमेंट स्कीम्स के लिए और 6:30 बजे प्रीलिम्स एमसीक्यूज के लिए। आज के लिए इतना ही। नमस्ते, जय हिंद।